गुरुवार सुधा आमर ओडिशा रे मौसम आसबाके जाऊँचे आज्ञा खास करी आमर चाषी भाई मन लगी निहाती अपडेट जरूरी है क्या जे बोले देखन 31 जाए प्रबल वर्षा बोली जेनटा कि पेपर माध्यम रे साफ साफ इन मेंशन कराइचे आसन देखमा संपूर्ण अपडेटटा पेपर माध्यम देखला पर आपन डाउट भी क्लियर हो जिबा आज्ञा इने पेपर रे साफ साफ मेंशन कराइचे चलित थर ओडिशा को मध्य मौसुमी सल शस्य करिवो गुरुवार सुधा आज्ञा राज्य रे दक्षिण पश्चिम मौसुमी आगमन हो बोली पाणीपाग विज्ञान मान कहते आज्ञा उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर उपरे घूर्णिबलय प्रभाव में आज सकालू ओडिशा उपकूलस्थ पश्चिम उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होती आज्ञा यार प्रभाव में सारा ओडिशा रे मेघुआ पाग जारी रहा बोली कहुचे और अल्प केतटा जगह वर्षा है बोली कहुचे आज्ञा और 48 घंटा भितर बहुत गुड़े जगह ने जेने आम ओडिशा में वर्षा है बोली पेपर माध्यम रे साफ साफ मेंशन कराई आज्ञा तार फल 31 तारीख जाए राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा झड़ तोफान होबार संभावना रही आज्ञा जदि आम साफ साफ जब कथा 31 तारीख पते प्रबल अति प्रबल वर्षा है बहुत गुड़े जगह बिजुली मारबार संभावना बहुत रोचे चाषी मैंने बहुत सारा क्षति सबाक पड़वा आज्ञा कहाँ देखन ए खरीफ ऋतु जेन रबी ऋतु जेन चाषी भाई कर बहुत असुविधा होगा जाऊँगी प्रभाव रे ओडिशार मौसुमी सक्रिय होगाकू नहीं अनुकूल वातावरण सृष्टि हेबो अन्य पक्षरे चलित वर्ष दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायुर केवल सल आगमन नहीं यार प्रभाव रे देशर जून मासरे स्वाभाविक ठारू अधिक वर्षा है बोली कहुचे आज्ञा आम आवा जून मासे अधिक वर्षा है बोली कहुचे फल देशर सर्वोच्च तापमात्रा नियंत्रण रहिबो बोली भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दी आज्ञा ये आपण मन छोटी अपडेट आशा कर भिडियो आपण के निहाती भाव भल लगी पहला कर देखुन बोले निहाती आम चाषी मन अपडेट वर्षा सूचना सब आम चैनल देखा लगी पाइपर आज्ञा आपण सूचिंत मतामत जनाबे आपण अंचल आज वर्षा हो निहाती कमेंट सेक्शन में जनाबे।